हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर ओम प्रकाश देशमुख। आज हम बात करेंगे क्रॉनिक कफ के बारे में। क्रॉनिक कफ मतलब बहुत ज़्यादा पुरानी खांसी जिसको हम बोलते हैं सादी भाषा में या हिंदी में। उसकी डेफिनेशन जो है, एनी कफ विच लास्ट फॉर मोर देन 4 वीक्स। मतलब 4 हफ्ते के बाद भी अगर बच्चे को खांसी है, एडल्ट को खांसी है, तो उसको हम क्रॉनिक कफ या पुरानी खांसी बोलते हैं। तो ये जो क्यों होती है, जब भी हम खांसते हैं तो कफ एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म रहता है। हमारे गले में या सांस नलिका नलिका में अगर कोई इरिटेंट, कोई फॉरेन बॉडी या कोई इन्फेक्शन होता है, आइदर वायरल और बैक्टीरियल, तो ऐसे समय हम खांसी के द्वारा उसको बाहर निकालने की कोशिश करते हैं और एक प्रोटेक्टिव ये रिफ्लेक्स रहता है खांसी। तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो एक्यूट कफ है, मतलब जो 4 हफ्ते से कम पीरियड में 28 डेज के अंदर ही रिजॉल्व हो जाता है, उसमें 90% ऑफ द टाइम इट इज़ वायरल इलनेस या कॉमन कोल्ड रहता है जो अपने आप ठीक हो जाता है। 1 हफ्ते में, 2 हफ्ते में जनरली ठीक हो जाता है। बहुत रेयर केसेस में 4 हफ्ते तक चलता है। लेकिन जो क्रॉनिक कफ है, मतलब जो खांसी 1 महीने से ज़्यादा चलती है या 4 हफ्ते से ज़्यादा चलती है, उसमें जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस, कोई लंग का डैमेज, जो फेफड़े हैं हमारे सांस लेने के, उसके डैमेज अगर हो गया, या फॉरेन बॉडी अगर कोई बच्चे के सांस नलिका में अटकी हुई है, छोटी सी फॉरेन बॉडी, या फिर सिस्टिक फाइब्रोसिस जिसमें बहुत ज़्यादा थिक म्यूकस बनते रहता है और हम उसको खांसी के द्वारा बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। तो ये कुछ चीज़ें क्रॉनिक कफ के लिए जिम्मेदार रहती है। और एक सबसे मेन कॉज जो है क्रॉनिक कफ का, चाहे वो बच्चे हो या एडल्ट हो, वो है अस्थमा, जिसको हम दमा या सांस लेने में जो तकलीफ़ होती है। और बहुत बार कुछ केसेस में हैबिचुअल कफ भी रहता है जो साइकोलॉजिकल रह सकता है। कभी कभी जीईआरडी के केसेस में, मतलब गैस्ट्रो उसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज में भी, खास करके जो इन्फेंट है उसमें क्रॉनिक कफ रहता है। ये कुछ कॉमन कॉजेस हैं। लेस कॉमन कॉजेस में कुछ बर्थ डिफेक्ट, ब्रोंकिएक्टासिस, सिस्टिक फाइब्रोसिस, इम्यून डिसफंक्शन अगर होता है, इम्यूनिटी कम होती है, मसल्स वीक रहती है, या लंग की कुछ बीमारियां, तो ये लेस कॉमन डिसीज में आता है। तो ये है प्रमुख कारण जिसके कारण हमको खांसी आती है। और मोस्ट ऑफ द टाइम क्रॉनिक केसेस मतलब 4 हफ्ते के ऊपर चलती है। इसमें जो ध्यान देने वाली बात है, जो डॉक्टर एग्जामिनेशन पे देखेंगे, जैसे वीजिंग अगर है, सीटी बजे जैसी आवाज़ आती है बच्चों की छाती में, तो इट इज़ मोस्ट लाइकली अस्थमेटिक कफ। ये भी काफ़ी कॉमन कॉज है क्रॉनिक कफ का। जीआरडी के केसेस में भी कभी कभी रेयरली वीजिंग आती है, लेकिन उसमें बाकी जो सिम्टम्स है, जैसे बार बार बच्चा उल्टी करता है, वोमिट होता है, खास करके इन्फेंट्स, तो ये जीआरडी की तरफ इंडिकेट करता है, गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज। बच्चे को अगर पुअर ग्रोथ है, उसके हाइट डेवलपमेंट प्रॉपर नहीं हो रहा है, तो ये सिस्टिक फाइब्रोसिस को इंडिकेट करता है। रिकरेंट इन्फेक्शन अगर है तो ये लोअर इम्यून सिस्टम को इंडिकेट करता है। तो ऐसे हमको कोरिलेट करना पड़ता है एक एक चीज़। और अगर बच्चे की नाक ब्लॉक है, मतलब नोज़ ब्लॉक है उसको, तो ये अपर एयरवे इन्फेक्शन के कारण या बड़े हुए एडिनोइड्स के कारण भी बार बार कफ आता है। पोस्ट नेजल ड्रिप के कारण भी बार बार कफ आता है। तो ये सब चीज़ें हमको क्लिनिकली एग्जामिनेशन के थ्रू देखना पड़ता है। इसमें कुछ टेस्ट भी आते हैं जो हम कॉज ऑफ कफ जानने के लिए करते हैं। एक्यूट केसेस में जनरली ज़रूरत नहीं रहती है टेस्ट करने की, लेकिन अगर क्रॉनिक केसेस है तो हमको ब्लड टेस्ट या एक्सरे वगैरह करना पड़ता है। कुछ केसेस में जैसे कि टीबी अगर सस्पेक्टेड है, फॉरेन बॉडी अगर सस्पेक्टेड है, तो हम एक्सरे करते हैं। अगर बच्चे को इन्फेक्शन है तो उसमें बुखार वगैरह दिख जाता है, तो ऐसे टेस्ट में हम सीबीसी या ईएसआर का टेस्ट करते हैं। ईएसआर अगर बहुत ज़्यादा बड़ा हुआ है तो हम मॉन्टुक्स टेस्ट करते हैं। और बल्कि मतलब जो बच्चे को सुबह अर्ली मॉर्निंग का जो स्पूटम सैंपल है वो लेते हैं टू रूल आउट द ट्यूबरकुलोसिस। तो ये कुछ टेस्ट है। साथ में ही गैस्ट्रो उसोफेजियल रिफ्लक्स रूल आउट करने के लिए हम पीएच टेस्टिंग करते हैं, सोलो स्टडी करते हैं। कुछ डिस्पेजिया में ट्रबल होता है बच्चे को सोलोइंग करने में। तो ये कुछ चीज़ें हैं। कभी कभी रेयर केसेस में सीटी स्कैन, एमआरआई भी छाती का हम जो चेस्ट का कराते हैं टू रूल आउट एनी एबनॉर्मलिटी। स्वीट क्लोराइड टेस्ट भी हम करते हैं टू रूल आउट द सिस्टिक फाइब्रोसिस। तो ये डिपेंड है बच्चे के जो सिम्टम्स है खांसी के साथ वो क्या रहा है उसके ऊपर। लेकिन ये जो बाकी डिसीज़ मैंने बताया आपको, ये बहुत रेयर है। मोस्ट ऑफ द केसेस हमारे पास जो आती है वो एक्यूट कफ की रहती है। बहुत बार बच्चे को कभी कभी मेडिसिन देने के बावजूद भी 7 से 10 दिन लगते हैं खांसी कम होने को। लेकिन जब 28 दिन के ऊपर, 4 हफ्ते के ऊपर लगते हैं बच्चे को खांसी कंट्रोल में आने के लिए, तो हम उसको फिजिकल अगर हमको कुछ क्ल्यू नहीं मिल रहा है तो ये बाकी सब चीज़ें करते हैं। मोस्ट ऑफ द केसेस वायरल फीवर, वायरल इन्फेक्शन की रहती है खांसी की बच्चों में। और कुछ रेयर केसेस जो है वो चाइल्डहुड अस्थमा या कफ या दमा की रहती है। इनके अलावा कुछ केसेस एलर्जी की रह सकती है। फॉरेन बॉडी, डिस्फेजिया, गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स या सिस्टिक फाइब्रोसिस, ये बहुत कुछ रेयर कॉजेस है। तो सिस्टिक फाइब्रोसिस तो बहुत ही रेयर है। जीआरडी जो है वो इन्फेंट्स में हमको दिख सकता है कुछ केसेस में। तो ये कंडीशंस जो है, इसका रूल आउट करने का तरीका है वो डॉक्टर चेक करके, अगर उनको वीजिंग नहीं मिलता है,
बाकी अगर कुछ क्ल्यू मिलता है, जैसे हाइट वेट प्रॉपर नहीं बढ़ रही है बच्चे की, साथ में वोमिटिंग है, तो जीआरडी की तरफ जाएंगे। बार बार कफ होता है, साथ में स्टूल में कोई प्रॉब्लम है, डाइजेशन में प्रॉब्लम है, फेलियर टू गेन वेट है, तो हम वो सिस्टिक फाइब्रोसिस की तरफ सस्पेक्ट करेंगे। तो ये अकॉर्डिंग टू क्लूज हमको खांसी का जो रीज़न है वो सर्च करना पड़ता है। अब आता है ट्रीटमेंट पार्ट। ट्रीटमेंट जो है इट डिपेंड्स ऑन द कॉज ऑफ द इन्फेक्शन या कॉज ऑफ द कफ। खांसी का जो कारण है उसके अकॉर्डिंग हम ट्रीटमेंट करेंगे। वायरल अगर इलनेस है तो जिसमें एक्यूट कफ रहता है, 1 से 2 हफ्ते तक रह सकता है, तो ये अपने आप ही रिजॉल्व हो जाता है स्पॉन्टेनियसली। सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट हम दे सकते हैं कुछ बच्चों को फॉर द मतलब फॉर रिलीफ, या उसको प्रॉपर खांसी का सिम्टम जो है वो सीवियरिटी थोड़ी कम करने के लिए। बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो हमको एंटीबायोटिक देना पड़ता है, और अटिपिकल बैक्टीरिया अगर है तो उसमें एजिथ्रोमाइसिन वगैरह हम देते हैं। ट्यूबरकुलोसिस अगर सस्पेक्ट होता है तो उसमें टीबी का पूरा कोर्स चलता है 6-7 महीने का। और जैसे सिस्टिक फाइब्रोसिस है, गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स है, डिस्पेजिया है, एलर्जी है, तो उसके अकॉर्डिंग हर पेशेंट का जो ट्रीटमेंट प्लान बनता है वो डिपेंड ऑन डायग्नोसिस ऑफ द कफ, कॉज ऑफ द कफ। तो आशा करता हूँ मैंने आपको जो जानकारी दी है एक्यूट और क्रॉनिक कफ के बारे में, आपको इससे कुछ फ़ायदा हुआ होगा। अगर आपको आपके बच्चे में या एडल्ट में कुछ क्रॉनिक कफ के लक्षण दिखते हैं, जो खांसी मोर देन फॉर 28 डेज या 4 हफ्ते से ऊपर चलती है, तो आप डॉक्टर की सलाह लीजिए। आप सेल्फ मेडिकेशन मत कीजिए। डॉक्टर एग्जामिन करके आपको गाइड करेंगे कि आपको सामने क्या स्टेप लेना है। एक्यूट जो कफ रहता है वो जनरली 28 डेज के भीतर ही रिजॉल्व हो जाता है। लेकिन कभी भी खांसी हो, सर्दी जुकाम हो, फीवर हो, तो यू डोंट हैव टू वेट, यू हैव टू विजिट अ पीडियाट्रिशियन और डॉक्टर और फिजिशियन, सो दैट उसका प्रॉपर डायग्नोसिस होके उसका सही समय पे सही इलाज हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।